बापू जी जैसे हम बात कर रहे थे कि जो असली धर्म को नकली धर्म के लोगों ने छुपा दिया छुपाने के लिए उन्होंने कई तरीके आजमाए लोगों को कई वर्गों में बांट दिया जैसे हम अगर अपने सनातन धर्म को लेकर चले उन्होंने वर्ण व्यवस्था ला दी लोगों को बांट के उन पे काबू पाना इजी हो गया तो इस पे मैं जानना चाह रहा था कि इसको हम रिवर्ट कैसे करेंगे कैसे उन्होंने तो, बांटा शुरू में लोगों को और हम उसको एक कैसे करेंगे मैं समझाऊंगा। जी पहले तो आपका सवाल ही गलत है कि सच धर्म को इन लोगों ने छुपा दिया सच के खिलाफ क्या बोले हैं ये नकली धर्म एक इन्होंने क्रिएट किया है जी। उसे बताया कि ये सच है यही धर्म है अर्थों के जो अर्थ है हमारे अनर्थ करके छुपाया नहीं असली तो उसे ही असली बताया है असली की कॉपी बनाई है नकल नकल जो उनके फायदे के लिए जो असली को छुपाते तो लोग कैसे मान लेते इसका मतलब असली है इसे धक दो ये है नकली ये ले लो ये तो हुए ही नहीं इसलिए आपका सवाल ठीक है ऐसा नहीं होना चाहिए था ऐसा है हुआ ही नहीं ना हो सकता है असली की डिटो असली की डिटो नहीं असली की नकल बना के पेश करती तो वर्ण व्यवस्था असल अपने आप अप छुप गया या नकल ऐसी बनाई असल बता दिया उसे यही है तो, तो अपने आप छुप अप गया बिल्कुल छुपाया नहीं अपने आप अप छुप गया ये तो ठीक है अब अपन असल को ढूंढ के फिर लोगों के पास प्रचारना होता है वो कौन होते हैं वो टाइम टाइम पे ऐसे लोग आते हैं जैसे गुरु नानक कहते हैं हरि जुग जुग भक्त उपाया जुग जुग समय समय सिर ऐसा कुदरत करती रहती है ऐसा होता रहता है अगर ऐसा ना हो तो ये जो लोग हैं परेशान हो जाते हैं असली धर्म क्या है हम धर्म का काम करते हैं जो ये कहते हैं लेकिन हमें मिलता कुछ नहीं जैसे कबीर के साथ हुआ उसने बड़ी कहानी लिखी है आज भी लोग हैं हमारे पास ये सारे ही हैं अब तो उनमें से नहीं हो तो और तो है ये बैठे ये बता ही रहे हैं। तो हमें ये बताया गया ये किया गया हुँ। हुँ। हमने कुछ मिला नहीं हम परेशान हुए सभी कहते हैं वर्ण व्यवस्था तो कैसे? ये नहीं। वो उस समय लोगों के अंदर जो है एक ऐसी इच्छा पैदा होती है अरे ये अंत हो जाता है इनका हद हो जाती है पाप की हद है ये तो फिर परमेश्वर कुछ ऐसी कला बरता है कोई आदमी ऐसा होते ही आदमी चलते हैं एक आदमी को सोची दे देता है खोज में लगा देता है वो उसे समझ आ जाती है दूसरों को समझा देता है जो उसके पीछे ही होते हैं वो भी साथ ही होते हैं उसके थोड़ा ही अंतर होता है उनके, उनके। उनको जल्दी समझ आ जाती है हुँ, हुँ, बात फैल जाती है आ, ये जो लोग हैं धर्म का गलत प्रचार करने वाले इनसे इन लोग बागी हो जाते हैं पब्लिक इनसे बागी हो जाती है।, है जो, जो मनु आ, स्मृति थी जिससे उन्होंने समाज को बांटा था नहीं क्या वो भी हिस्सा था इसका नहीं नहीं मनु ने समाज को नहीं बांटा मनु ने कुछ और किया था बाद में कुछ और लिख लिया गया जैसे गुरबाणी कुछ और थी उसमें कुछ ऐसे अक्षरों को बदल दिया गया गलत मल्त बचा अब अबारी कहीं बढ़ा दिया कोई अक्षर कहीं कैसे। उसके अर्थों के अनर्थ हो गए ऐसे ही इन्होंने ग्रंथों में किया है मनु ने तो ये कहा था कि जो नी धर्म से घिरे हुए आदमी हैं नीच प्रवृत्ति के आदमी है उन्हें पावर में नहीं आनंद देना चाहिए लेकिन जैसे कहते हैं कि चार अरे नहीं, नहीं बात तो सुनो जी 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 ये तो बाद की बातें हैं अच्छा के जो नीच आदमी है जो सत्य के मुखालफ हैं, जो साकत के साथ खड़े हैं वो पावर मैन आए कभी भी ना आर्थिक पावर उनपे हो ना ये मैन पावर उनके साथ है जो सच धर्म के लोग हैं जो सत्य के खिलाफ है। हैं खिलाफ हैं उनके नीचों के ठीक है उनको शक्तिशाली नहीं है हो रहा दबा के रखना है अब जो दबा के रखे उन्होंने बाद में ये हो गया कि नीच कर्मी तो ब्राह्मण का लड़का है जो नीच कर्मी था उसके घर पैदा हो गया भगत भगत नीच बन गया उसका जो लड़का है कुराफाती वो ब्राह्मण बन गया ये बाद की बातें हैं बाद में सोड़ने लगा वो गुणनान की यही तो कह रहे हैं खसम वसारते कम जात जो विचारधारा सत्य को विसार देती है वो कम जात है उसकी नीच जात है कम जात है नीच जाति की है नानक नवाब वा सुना नाम के बिना जो है लोग कोई भी हो वो नीच है कर्म से नीच कोई नहीं होता तो आपके हिसाब से जो जात पात हम देखते हैं ये तो इन्होंने है बाद में इसे नुकसान भी किया हमारे समाज का तो इसे पंडित ने किया बाद में राजा से मिलकर कोई नीची काम करे बस दरिद्र वो दिए गरीब थे उनके घर मलिनता थी रहती, उनके काम भी ऐसे थे, इनसे मैं बद्रुवती गई है वो, वो इग्नोर कर दिए बस तो उनको धर्म तो से बंदा था बहुत लेवल का, उसे इग्नोर कर दिया। राजा गलत का, का कितना ही गलत हो वो ठीक, इंदर राजा कितना ही गलत हो वो ठीक, पूजने होगा, लेकिन एक निजी जात का व्यक्ति और इधर है वो दासी का सोता है वो नीचे नहीं ज्ञान में है ऊपर वैसे वैसे ज्ञान है उसके पास बहुत को तो तो राजा करण का नहीं ऊँची याद नहीं है ये जो हुआ है इसने भी नुकसान किया धर्म का बहुत इसने नुकसान किया ये हिंदू धर्म जब हिंदू जब से ने कहने लगे हैं जब से ये कर, कर्म करने लगे हैं हिंदू को धर्म नहीं है धर्म विहीन का नाम हिंदू है जो धर्म के नाम पे अंधविश्वास फैलाता है जुल्म करता है वो हिंदू है हिंदू को धर्म नहीं है धर्म से घिरा हुआ जो है वो हिंदू है हिंदू अंधा का है गुरबाणी में, धर्म थोड़ी अंधा होता है ना उसे अंधा का है जिसके ये आंख नहीं है गुरबाणी उसे अंधा नहीं कहती आंख बाहर के आंख का से कोई मतलब नहीं जो सत्य और असत्य की पहचान नहीं वो हिंदू है सत्य की अगर पहचान होती तो मूर्ति पूजा क्यों करता पत्थर को भगवान कैसे मानता पाहन में परमेश्वर कैसे मानता पाहन में परमेश्वर होता नहीं पेड़ पौधों में होता है ये जीवित है पाहन का मत पत्थर हाँ पत्थर तो शूद्र लोग पेड़ पौधों की पूजा करते थे है? जो शूद्र लोग थे वो कभी किसी पीपल के वृक्ष की पूजा करते थे कभी किसी वृक्ष की पूजा करते थे तो वो धर्म से ज़्यादा नज़दीक थे मेरे ख्याल से इस हिसाब से वो नहीं पूजा नहीं करते पूजा की बात नहीं है वो जैसे बता दिया बेचारे करते थे वो सेवा करते थे पूजा नहीं करते थे सेवा को ही पूजा कहते हैं ये पेड़ हैं लगा दिए बाग लगा दिया तुम इनकी सेवा करो भाई पानी डालो ये डालो वो पेड़ों की पूजा कर दी तुम्हें तो ये तुम्हारे लिए देवता है hmm. तो मैंने कहा इस ये भक्ति है तुम्हारी फल मिलेगी hmm. तो पुरक्षों को पानी देना है भी भक्ति hmm. माड़ी बात तो है नहीं hmm. बाघ लगाना कोई माड़ी hmm. पाहन को पानी देना माड़ी बात है पाहन को पानी देना बुरी बात है बुरा काम खुद करते थे अच्छा काम शूद्रों से करवाया शूद्र आगे निकल गए और पीछे हो गए फिर गुरबाणी ने कहा कि जो ब्राह्मण होगा पंडित हो जाएगा वो नीच काम करेगा जो शूद्र होगा वो पंडित वाला काम करेगा क्षत्रिय होगा अपना धर्म छोड़ जाएगा वैश होगा वो क्षत्रिय की जगह ले लेगा क्षत्रिय वैस की जगह ले लेगा ले ब्राह्मण शूद्र की वरुण शंकर प्रजा सब हो वो अब हो गई इनके लिए तो वो बुरी बात है क्यों, इन्होंने बनाई थी इनका तो हो गया बेड़ा कर ये तो उसे अधर्म मानते हैं लेकिन अंग्रेज उसे धर्म मानते हैं हम भी उसे धर्म मानते हैं गुरबाणी भी उसे धर्म मानती है ये अंतर है उस धर्म में और इसमें समृत शास्त्र की के धर्म में होते नहीं जब ये कहते हैं वर्ण शंकर प्रजा सब इनके धर्म के हिसाब से वो कल होगा हमारे धर्म के हिसाब से सच होगा इनको तो अपनी सुप्रीमेसी चाहिए हम जुल्म भी करेंगे जाति भी करेंगे और हम पूजन योग भी बने रहेंगे लेकिन ना तो मानव हृदय से मानव माने से कबूल करेगा ना परमेश्वर कबूल करेगा hmm. जबरदस्ती कबूल करवा लो तुम मन से निकलेगा वो अलग बात है जब जबरदस्ती इनके साथ होने लगी फिर hmm. चिल्लाए मुसलमानों ने की जब तुम कर रहे थे जब जब ये कर रहे थे हरिजनों के साथ जो भक्तों के साथ इन्होंने की वो जाति नहीं थी अपनी जाति जाति नज़र नहीं आती किसी hmm. को भी मुसलमान औरंगजेब नहीं मानता था कि मैं जाति कर तो रहा हूँ तो कह रहे मैं धर्म का कम कर रहा हूँ लेकिन हमें जाति लगती थी hmm. इनको जाति लगती थी धर्म हरि सिंह नरुआ नहीं मानता था जाति कर रहा हूँ लेकिन जालम था वो जुलम कर रहा था जिसको बच्चे डर रहे हैं जिससे इनोसेंट बच्चे के मन में जिसका डर हो वो जालम होता है ये अलग बात है उन वोनो, अंग्रेजों ने उसे डिक्लेयर कर दिया बड़ा वारियर वो तो इन्हें बेवकूफ बना रहे हैं सिखों को आगे करके मरवाने को मुसलमानों ने क्या आगे कर दे के इनको मरवाओ आगे करके बेवकूफों को वही आपकी बात आ गई मुर्गी खाना है मुर्गी को भुर्गी बड़े को, और क्या? बड़े को को आगे कर दो बस ये पैसे के भूखे हैं पैसे दो आगे करो लड़ेंगे मरे कार भी यही कर रही हैं आज कल हमें तो पता है लेकिन उन्हें जो हैं खालस्तानी है खालिस्तानी है उन्हें उन्होंने कहा तुम्हें पैसे खूब मिलेंगे तुम लाओ फंसाओ और कहा आगे पैसे हमारे आदमी तुम्हारे मरो ਆਪਣੇ ਹੁਣ ਕਿ ਲੜਤੇ ਨਹੀਂ ਆਪਣੇ ਆਦਮੀ ਕੀਮਤਾਂ ਉਨਕੀ ਆ ਗਏ ਕਿੰਨਾ ਪੈਸਾ ਹੋ ਜਾ ਆਦਮੀ ਨਾ ਮਰੇ ਹੂੰ ਦੂਸਰਾ ਆਦਮੀ ਮੁਨਕੀਆ ਪੈਸਾ ਦੋ ਔਰ ਕਾਟੋ